एक छोटे से शहर में एक बिल्ली रहती थी। नाम था मिलो। लेकिन वो आम बिल्ली नहीं थी, वो थी एक कुकिंग शेफ। हर सुबह वो अपनी शेफ टोपी पहनती, एप्रन बांधती और किचन में जुट जाती। छोटे पंजों से सब्जियां काटती, सूप बनाती और प्लेट सजाती, बिल्कुल इंसान की तरह। एक दिन लोगों ने उसका खाना चखा और सब दंग रह गए। सब बोले, ये तो बिल्ली नहीं, जादूगर शेफ है। मिलो मुस्कुराई और बोली, कला दिल से बनती है, हाथों से नहीं।